Student, welcome to your online class. This is your subject teacher of English, and today we're going to learn a new chapter in your English reader book. So student, for that you have to take out your English reader book and open page number 56. The lesson number 9 is To the Far. The name of this chapter is To the Far. So student, let's read this story. So we have to start. Today is Sunday. Joy is going to the farm with his mother and father. Student, read this line. Today is Sunday. Joy is going to the farm with his mother and father. They leave at 5 o'clock in the morning. They reach the farm at 6 o'clock. There are 2 dogs at the farm. They are called Raja and Rani. They are happy to see Joy. They start barking. They seem to be saying, "Play with us, Joy." Joy plays with them. There are cows at the farm. They give milk. Papa fills a can with milk. He keeps the can in the jeep. Now come to the next page. Here is, there are hens at the farm. The hens live in coops. They lay eggs. Mummy puts the eggs in a tray. There is a big pond. It is full of fish. There are ducks too. In the pond. The ducklings are very cute. Come to the next line. Next line is, there is a vegetable garden on the farm. Mummy and Joy pick lots of peas. Papa plucks tomatoes and carrots. Then it is time to go home. They reach home at 8 o'clock. Mummy sells the peas and boils the eggs. Come to the next line. So next line is, Papa chops the carrots and tomatoes. You can see here is Papa, and it chops tomatoes and carrots. They have fresh salad and eggs for the breakfast, and they also have glasses of milk. So student, we have to read this story, which is To the Farm. So student, let's learn more about this story. So now I'm going to explain this story to you. So first of all, the name of chapter is To the Farm. So student, what the means of farm? Do you know what the means of farm? What the spelling of farm? So F-A-R-M, farm. So student, the meaning of farm is an area of land and its building used for growing crops and rearing animals. Farm is a place where we kept the animals. We kept the domestic animals. So student, first of all, आपको इस स्टोरी के बारे में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं. सो नाउ स्टार्ट. द फर्स्ट लाइन इज टुडे इज संडे. इट मीन्स आज संडे है. जॉय इज गोइंग टू द फार्म विथ हिज मदर एंड फादर.
और जो जॉय, यू कैन सी हियर इज़ अ जॉय, हियर इज़ अ बॉय हुज नेम इज़ जॉय. ओके, सो इस बॉय का नाम क्या है? जॉय है. एंड जॉय इज़ गोइंग टू द फार्म विथ हिज मदर एंड फादर. और जॉय संडे के दिन अपने मदर एंड फादर के साथ कहाँ गया? फार्म पे गया. ओके, दे लीव एट 5 o'clock इन द मॉर्निंग. और वो मॉर्निंग में सुबह 5 o'clock पे घर से निकले. ओके, दे रेज द फार्म एट 6 o'clock और वो 6 o'clock पे फार्म पे पहुँच गए. एंड देर आर टू डॉग्स, यू कैन सी देर इज़ अ टू डॉग्स. ओके, देर इज़ अ टू देर आर टू डॉग्स एट द फार्म. दे आर कॉल्ड राजा एंड रानी. इनके नेम क्या है? राजा एंड रानी. ओके, दे आर हैप्पी टू सी जॉय. वो जॉय को देख कर बहुत हैप्पी हो जाते हैं, बहुत ही खुश हो जाते हैं. एंड दे स्टार्ट बार्किंग. एंड वो क्या स्टार्ट कर देते हैं? बार्क करना. ओके, बार्किंग करना स्टार्ट कर देते हैं. दे सीम टू बी सेइंग प्ले विद अस जॉय. और वो कैसे दिख रहे थे? ऐसा लग रहा था जैसे वो जॉय से कह रहे हैं कि जॉय प्लीज़ प्ले विद अस, हमारे साथ खेलो. सो आफ्टर दैट जॉय प्ले विद दैम. तो जॉय क्या करता है? उनके साथ खेलता है. एंड आफ्टर दैट देयर आर काउस एट द फार्म. अब फार्म पे क्या है? काउज हैं. यू कैन सी यहाँ पे क्या है? काउज. एंड काउज हमें क्या देती हैं? डू यू नो? यस, काउ हमें मिल्क देती हैं. ओके, सो पापा फिल्स अ कैन विद मिल्क. पापा ने क्या किया? कैन, यू कैन सी हियर इज अ कैन. पापा ने कैन को किससे फिलअप किया? मिल्क से. एंड ही गिव्स द कैन इन द जीप. और फिलअप करके कैन को उन्होंने कहाँ रख दिया? जीप में. ओके स्टूडेंट, नाउ कम टू द नेक्स्ट लाइन. सो नेक्स्ट क्या है? इन नेक्स्ट पेज देयर आर हैंड्स एट द फार्म. देयर आर हैंड्स एट द फार्म. यू कैन सी हियर इज अ हैंड्स एंड द हैंड्स लिव इन कोप्स. ओके, व्हाट द स्पेलिंग ऑफ कोप्स? COOPS, कोप्स. दे ले एग्स. और हैंड्स क्या देती हैं? एग्स देती हैं. यू कैन सी यहाँ पे एग्स हैं. सो मम्मी पुट्स द एग्स इन अ ट्रे. मम्मी ने क्या किया? पापा ने काउ जो मिल्क देती हैं, काउ की मिल्क को उन्होंने कैन में फिलअप करके जीप में रख दिया. एंड मम्मी पुट्स द एग्स इन अ ट्रे. मम्मी ने एग्स को ट्रे में रख लिया. एंड देयर इज़ अ बिग पॉन्ड. यू कैन सी आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है? एक बड़ा सा पॉन्ड है. पॉन्ड मीन्स क्या होता है? तालाब. ओके, सो इट इज़ फुल ऑफ फिश. जो किससे भरा हुआ है? फिश से. यहाँ पे देखिए बहुत सारे फिश हैं. एंड देर आर डग्स टू. यहाँ पे डग्स भी हैं. ओके, इन द पॉन्ड, इस पॉन्ड में द डकलिंग आर वेरी क्यूट. और जो ये डकलिंग हैं वो बहुत ही क्यूट हैं. नेक्स्ट, देयर इज़ अ वेजिटेबल गार्डन ऑन द फार्म. अब फार्म पे क्या है? एक वेजिटेबल गार्डन है जहाँ पे वेजिटेबल ग्रो किए जाते हैं, उगाए जाते हैं सब्जी. ओके, एंड उन्होंने क्या किया? मम्मी एंड जॉय पिक लॉट्स ऑफ पीज. मम्मी और जॉय जाकर बहुत सारे पीज लाते हैं वहाँ से तोड़ के. एंड पापा प्लक्स टोमेटोज एंड कैरेट्स. पापा ने क्या तोड़े? टोमेटोज एंड कैरेट्स. देन इट इज़ टाइम टू गो होम. अब उन्होंने क्या कर लिया? मिल्क भी ले लिया, एग्स भी ले लिए. एंड दे ऑल्सो प्लक्स द पीज टोमेटोज एंड कैरेट्स. सो आफ्टर दैट क्या हुआ? टाइम हो गया घर वापस जाने का. देन इट इज़ टाइम टू गो होम. सो दे रीच होम एट 8 o'clock. वो घर कब पहुँचे? 8 o'clock पे. देन आफ्टर मम्मी सेल्स द पीज एंड बॉइल्स द एग्स. सो मम्मी ने क्या किया? मम्मी ने पीज को सेल किया. इट मीन्स छीला. सेल्स मीन्स क्या होते हैं? छीलना. मटर को हम क्या करते हैं? छीलते हैं. एंड मम्मी ऑल्सो बॉइल्स द एग्स. मम्मी और क्या करती हैं? वो एग्स को बॉयल कर देती हैं. ओके, एंड पापा चॉप्स द कैरेट्स. पापा क्या करते हैं? कैरेट्स को चॉप्स करते हैं. इट मीन्स काटते हैं. आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे वर्क हो रहा है. मम्मी सेल, मम्मी एंजॉय सेल्स द पीच. वो मटर छील रहे हैं. एंड पापा चॉप्स द कैरेट्स एंड टोमेटोज. सो उन्होंने क्या किया? दे हैव फ्रेश सैलड एंड एग्स फॉर ब्रेकफास्ट. अब उनके पास फ्रेश सैलड. व्हाट द मीन्स ऑफ सैलड? डू यू नो? इट मीन्स सलाद. ओके, उनके पास फ्रेश सैलड. एंड मम्मी ने एग्स को बॉयल कर दिया. तो एग
एंड सैलेड ब्रेकफास्ट के लिए हैं एंड दे ऑल्सो हैव ग्लासेस ऑफ मिल्क और उनके पास मिल्क भी है. सो उन लोगों ने अपना ब्रेकफास्ट किया. ब्रेकफास्ट में क्या था? सैलेड एग्स एंड ग्लास ऑफ मिल्क. ओके स्टूडेंट. सो आप भी अपने घर पे, ठीक है, घर पे आप क्या कर सकते हो? आप ये सारी एक्टिविटी कर सकते हो. अगर आपके भी फार्म हैं, फार्म पे ये सारे एनिमल्स हैं, आप भी वेजिटेबल का गार्डन आपके घर के पास है, तो आप भी वहाँ से क्या कर सकते हो? वेजिटेबल्स प्लक्स करके तोड़ के ला सकते हो एंड उसकी ब्रेकफास्ट आप ही रेडी कर सकते हो. ओके स्टूडेंट. सो यू कैन ऑल्सो रीड दिस स्टोरी, दिस चैप्टर एट योर होम अगेन एंड अगेन एंड यू कैन ऑल्सो लर्न द हार्ड वर्ड. और आप क्या कर सकते हो? आपको ये स्टोरी घर पे पढ़नी है और आपको हार्ड वर्ड लर्न करनी है. ओके स्टूडेंट, आई होप दिस स्टोरी विल बी वेरी जॉयफुल टू यू. आपकी आपको ये बहुत पसंद आई होगी. ओके स्टूडेंट, थैंक यू.